अस्सलाम वालेकुम जी सर, ये आपका पार्सल हम रवाना कर रहे हैं मिस्टर आफाक साहब का। ये आपके 4 जेएसबी के चरे हो गए, 4 ये पॉइंटेड पैलेट होगा, ये टारगेट शीट है, ये पंप होगा, ये डिस्कवरी का स्कोप है 416/44 वाला, ये बिल्कुल पैक पीस है। ये आपका एयरगन है, इसको भी हम चेक करते हैं, चेक करके रवाना करते हैं इसको। ये स्नो पीक का मैक्स 1 मॉडल है। इसके बाद ये 2 मैगजीन है, ये इसका किलिंग प्रोप होता है, ओरिंग्स वगैरह होता है। ये हाई पावर है ना। अब जो इसको चेक भी कर लेते हैं। इसमें मैगजीन में चले भरते हैं और फायर करके दिखाते हैं आपको। ये मैगजीन आ गया इसका। इसको आपने पहले पूरा घुमाना है एक तरफ। पहला चलो जो है वो नोक ऊपर की तरफ होगा। ये नोक ऊपर की तरफ, बाकी चलो जो आपने इस तरफ बिठाना है, नोक नीचे की तरफ। ये मैगजीन भर गया। अब जो ये फायर के लिए रेडी है, इसको फायर करते हैं। ये इसका मैगजीन आपने इस तरह बिठा देना, ये लग गया। अब ये फायर के लिए रेडी है, ये लग गया।